मुंबई की पाव भाजी के बाद अब बारी है मेरठ के मशहूर मटर की चाट और कुलचे की। बहुत ही यूनिक प्रेजेंटेशन है इसका। तांबे के बाउल के अंदर इन्होंने मटर की चाट सर्व की है, साथ में 2 कुलचे हैं, थोड़ी सी चटनी है और थोड़ी सी प्याज है। बिल्कुल फ्रेशली प्रिपेयर्ड फ्लफी कुलचा है ये, और साथ में जो मटर का चाट है बहुत ही लाइट स्पाइसेस के साथ है। अगर आप मेरठ का ऑथेंटिक मटर चाट कुलचा खाना चाहते हैं तो चाट कोर्टयार्ड का ये मटर चाट और कुलचा आप ज़रूर टेस्ट करें, आपको बहुत पसंद आएगा।